नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लेसन के मतलब थोड़ी सी गुफ्तगू करूंगा, बड़ी अहम गुफ्तगू होगी। अगर आप दिल लगा के सुनेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। लेसन का जो मिजाज है गर्म खुश्क है, तीसरे दर्जे में, खुश्क भी तीसरे दर्जे में, गर्मी तीसरे दर्जे में। और इसकी खुराक मिकदार 1 से 3 ग्राम तक यूज़ कर सकते हैं। यूज़ कैसे करनी? कच्चा थोम कभी भी यूज़ नहीं करना, ये डेंजरस है। आम हमारे कहते हैं जी 2 तुरियां खाते हैं जी सुबह, ये गलत है। थोम जब भी आपने खाना है उसको फ्राई करके, क्योंकि कायनात में जितनी भी चीजें हैं ना वो कुकिंग के बगैर नहीं खा सकते। गंदम डायरेक्ट नहीं खाई जाती, कोई भी सब्जी, कोई भी गोश्त, कोई भी दाल, कोई भी खुराक डायरेक्ट नहीं खाई जाती। उसे मेक करना पड़ता है, बनाना पड़ता है। तो सेम लाइक उसी तरह ही थोम भी अपने अंदर वसफ रखता है, लहसुन भी वसफ रखता है कि इसको पकाया जाए, क्योंकि कच्चा थोम जो है ये जख्म पैदा करता है। सभी को तकरीबन पता है काम क्या क्या करता है। एसिडिटी की तमाम मर्जें, रिया हम कहते हैं गैस की जितनी भी मर्जें हैं उनके लिए बेहतरीन चीज है। और मुनकता अखलाते गलीजा, यानी कहता है कि गलीज खिलतें जितनी भी हैं, गाढ़ी जितनी भी खिलतें हैं उनको खत्म करता है। मुनफ़्फ़स बलगम है, बलगम को खत्म करता है, जड़ से उखाड़ के फेंक देता है। मुकव्वी ताकत वाला, बहुत ज्यादा हाजम, यानी ये हाजमे की दवाइयों में भी अक्सर इस्तेमाल होता है। और जो हमारी मुकव्वी बा मजूने होती हैं, ताकत वाली दवाइयाँ होती हैं, उनमें कसरत से इस्तेमाल किया जाता है। पेशाब आवर है, जिनका पेशाब बंद हो जाता है बुढ़ापे में, या मसाने में इन्फेक्शन, या आपकी यूरिटर नाली में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो फिर भी ये उसको क्लियर करता है। हैज को जारी करता है। जो खवातीन मेरी बेटियां जिनके हैज की प्रॉब्लम आती है उनको ये जारी करता है। और आवाज को साफ करता है। अगर आपके गले में इन्फेक्शन हो जाता है, सूजन हो जाती है, तो उसको खत्म करता है, आवाज को बिल्कुल साफ शफाफ बेहतरीन कर देता है। बलगमी और असाबी, असाबी यानी बलगमी तो नाम लेते हैं पता चला, असाबी यानी जो दिमागी अमराज है। असाब हमारे ये मस्कुलर सिस्टम है, लेकिन जो दिमागी अमराज जितनी है ना उनमें कहीं कलाट आ जाता है, फालज का प्रॉब्लम हो जाता है, लकवे का प्रॉब्लम हो जाता है, या राशा जिसको ये हाथ पांव हिलते हैं, सर हिलता है, उसके लिए बेहतरीन चीज है। और स्पेशली ये खून को पतला करने की कुदरत ने बेहतरीन दवाई रखी है। अगर आप एक अरसा इसको इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो फ्राई करके रोगन जर्द यानी गाय के घी में थोड़ा सा अगर फ्राई कर लें, जैतून में फ्राई कर लें, वो तो रोगन जर्द जो है ना वो इसकी सलाह कर देता है। अगर उसके अलावा आप किसी भी ऑयल में, किसी भी घी में अगर आप इसको फ्राई कर लेते हैं तो आप फिर इसको इस्तेमाल करिए। सुबह 1 से 2 दाएं खाइए। और आखिरी बात ये है कि ये विटामिन डी का खजाना है। ये विटामिन डी के मतलब आखिरी बात की है, ये विटामिन डी की आखिरी दुआ है। अगर आप इसको चंद दिन इस्तेमाल करते हैं तो मेरे रब के हुक्म से इंशाअल्लाह बफज़लिल्लाह अल्लाह के हुक्म से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। जिस्म में हरारत पैदा करता है। जिनके जिस्म में विटामिन डी की कमी हो जाती है, या जोड़ों की दर्दें हो जाती हैं, या जिस्म में हवा हो जाती है, डकार कहीं से भी वजूद को दबाते हैं तो डकार आना शुरू हो जाते हैं, तो उसके लिए, अफारे के लिए, टीबी के लिए ये बेहतरीन दुआ है। कुदरत ने इसमें बड़ा बसब रखा है। टीबी में कैसे यूज कर सकते हैं? अगर आप बीपी के लिए खाते हैं तो भुने बगैर इसको कभी भी ना खाएं। कच्चा थोम तो मेरे ख्याल में जो कोई भी मुआलज होगा ना, जिसको अल्लाह ने हिकमत दी है, वो कच्चा थोम आपको कभी भी रिकमेंड नहीं करेगा। टीबी में लोग क्या करते थे पुराने जमाने में, अब तो 9 9 महीने का इलाज है, पहले तो 1 से 2 वीक का टीबी का इलाज होता था। सील या दिप में, दोनों में ये चीज इस्तेमाल होती थी कि आधा किलो गाय का दूध और उसमें चंद कतरे जो थे वो इसके लहसुन के पानी के उसमें डाल के तो कच्चे दूध के साथ पिलाया जाता था। चंद दिन पिलाने से टीबी जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाती थी। और मेरे ये प्रैक्टिस में भी है। दूसरी चीज, बहरेपन के लिए बहुत बड़ा काम करता है। मेरी बातों से अगर आप उसके मानी निकालेंगे, चीजें निकालेंगे, तो 2 घंटे का मौजू बनता है। मैं इसको मुख्तसर करके बयान कर रहा हूँ। बहरेपन में कैसे यूज करते हैं कि अदरक का पानी और लहसुन का पानी दोनों को अगर हम वजन करके थोड़ा सा इसको हीट दें, गर्म करें और कान में डालें, चंद दिन टपकाने से ना आपका बहरापन दूर हो जाएगा। जिनके पर्दे बिल्कुल ड्राई हो गए कान के, वो दोबारा हरे भरे हो जाएंगे। मैंने पढ़ा एक जगह पे कॉल था, लामा तबरी रहमतुल्लाह अलैह, फिरदौसुल हिकमत उनका एक बहुत बड़ा मजमू है, उसमें वो लिखते हैं कि बिच्छू के काटने पे, अगर आप बिच्छू के काटने पे अगर उसके डंग पे आप थोड़ा सा थोम लगाते हैं तो विद इन 1 मिनट ना आराम आ जाता है। तो ये मेरी प्रैक्टिस में भी है। जितनी भी गर्मी की मर्जें हैं, जितनी भी सुदावी मर्जें, खुश्की की मर्जें हैं, जितनी भी बलगमी अमराज हैं, ये सब की सब मर्जों में, सॉरी गर्मी पे नहीं, क्योंकि ये गर्मी पैदा करता है तो गर्म मिजाज वालों के लिए मुवाफिक नहीं है। ये सुदावी मर्ज वाले, जिनको खुश्की हम कह सकते हैं, सुदा यानी
मट्टी जिनके वजूद में बढ़ जाती है उसको साफ करने के लिए, खून को पतला करने के लिए, जिस्म में हरारत पैदा करने के लिए, और जोड़ों के दर्दों के लिए, असाबी दर्दों के लिए, पेशाब जारी करने के लिए, जिनका पेशाब बंद हो जाता है, जिनके हाजमे खराब है उनके लिए, और खून को पतला करने के लिए, दमे के लिए। मैंने कितनी मर्जें गिना दी और लास्ट पे फिर कहता हूँ ये विटामिन डी का खजाना है। इसको अगर आप सोच समझ के इस्तेमाल करते हैं तो अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह फज़िल्लाह फायदे होंगे। ये थोड़े से फायदे वाले नहीं, लेकिन इसको इस्तेमाल कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया। बहुत शुक्रिया। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।